कराची फिश हार्बर पर छोटी कश्तियों के लिए मखसूस मोरी बांगड़ा जेटी का संग दिया गया इस मौके पर फिशरमे कोपरेटिव सोसाइटी के जेर एहतमाम एक शानदार तकरीब का इनका मेहमान खसूस मारूफ माही गिर रहन और सियासी और समाजी शख्सियत हुसैन असलम भट्टी थे जिन्होंने एडमिनिस्ट्रेट फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी जाहिद इब्राहिम भट्टी के हमरा जेटी का संग बुनियाद रखा इस मौके पर हुसैन असलम भट्टी ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा की इस मंसूबे रोज सैकड़ो माहिगिर मुस्तफ़िद होंगे हम इस मंसूबे को जल्द अज्द मुकम्मल करवाएंगे इस मौके पर उन्होंने एडमिनिस्ट्रेटर तहसीन पेश करते हुए कहा करप्शन पर काबू पा लिया है आजा आज आया लोगों का जज्बा प्यार और ये खुलूस जो मैं आंखों को पढ़ रहा था लोगों की वो थोड़ा मेरा तजुर्बा जो वो जो एक दिल की खुशी थी वो थी। और ये सारी चीजें ये ये सारा मेरा कॉन्फिडेंट सारी चीजें अल्लाह के तरफ से और मेहरबानी है मेरे माइकर आप लोग जो मेरी ताकत बने और ये सारी चीजें सारा हाल सब कुछ आप लोगों की वजह से है भट्टी खानदान वजूद में आया सारी चीजें मेरे पर दादा मेरे दादा उसके बाद वाले साहब और आज मैं और हमारी भी जिंदगी क्या पता नहीं कल रहे ना रहे उसके बाद मेरी औला और ये सारी चीजें सब आती हैं कभी भी जिंदगी में हमने अपना फायदा नहीं सोचा और दूसरी बात आज मैं सबको जरा कान खोल के, के बता देना चाहता था मेरे, मेरे को मेरे थोड़े दिन पहले किसी ने बोला नजर देखना तुमको, तुमको फिशरी से चालीस लाख रुपए पर मंथ हमको पता चला है मैंने जाहिर साहब को तकलीफ दी कि किरा हाल हालावाल करते हैं तो जाहिर से मैंने बोला कि खैरियत भाई शायद कोई दो जीरो लगाना भूल गए चालीस करोड़ या चालीस लाख बोला नहीं आ, मैंने बोला चालीस लाख बोला जब ऐसे सफर पे निकलते हैं तो मैंने पहले भी आप लोगों को बोला दिल बड़े रखने होते हैं। अगर आज मेरे को पैसों की जरूरत होती या किसी की होती तो मैं यहाँ खड़ा मेरा टारगेट मेरा मनसब आप लोग की इज्जत है जब तक इंशाल्लाह देगा हम हाँ, ये हाथ हमेशा अल्लाह ने देने वाला किया। देने वाला किया है और देने वाला रहेगा वजह सिर्फ ये कि हम आंखों में आंखें डाल के बात करते हैं किसी के बाप से नहीं डरते ये सब दो तरह बातें होना चाहिए आज हमारे को तीन महीने ये हुआ ही मेरे अल्लाह रब्बुल इज्जत की मेहरबानी है कि हमने एक रुपया किसी को नहीं दिया और मैं चाहता हूं कल ये चेयरमैन वापस जाके हमारे से ले ली जाए वजह सिर्फ ये हम अल्लाह का डर है हमारे को अगर करना होगा हमारे लिए हम मट्टी में हाथ डालते हैं वो सोना हो जाता है सिर्फ आप लोग की की ये ये चाहिए। मैं चाहिए। मैं चाहिए। कैश तो पे पैसे देके फिर करना तुम हो सकता है कल ट्रांसफर हो जाए आज हमसे एक रुपया कोई नहीं मानता ये सिर्फ बीच के लोग थे तमाशा ही वो चलेंगे उनके सबकी जेबें वो तो फिर रामा खाली हो गए मुझे ना कुछ चाहिए पैसे और ना मैं मेरी एक भी लाश नहीं है भाई मोरे काम नहीं है कि सिर्फ मैं चौबारे सारी चीजें यही रह जाएंगी अगर याद मैं चाहता हूं कि आप लोगों तो के दिलों में रहना चाहता हूं पैसे की मुझे नहीं जरूरत और ये सारी चीजें जरा कान खोल के सुन ना मैं चोरी करने दूंगा ना मैं चोर हूं इस चीज पे हमारे मत तो आ जाए मैं अपनी जान देने के लिए तैयार हूं मगर खुदारा खुदारा इस टीपस पार्टी का नाम खराब ना किया जाए ये मेरे को वहां से आज बैठा है ये जायद से तुम्हारे से कौन पैसा मांगता है एक रुपया किसी ने करप्शन का नाम आला उससे और ये आपके पेपर सामने पड़े हैं ऑफिशियल ऑन रिकॉर्ड तीन तीन महीने में रिकॉर्ड है कि इस रिकॉर्ड के अंदर के एक-एक चीज वादे है मेंशन ना 2.5% सारी चीजें कहां लेगी तो सारा ऑफिशियल ऑन ग्राउंड रिकॉर्ड है हम कल रहे ना रहे मगर ये सारी चीजें मैं ये चाहता हूं कि आप लोग इस चीज का ख्याल रखें आप लोग इसके मालिक हैं और मैंने सिर्फ कोशिश की कि आप लोग को आप लोग का हक हाँ मिला जाए जा जा। सोलर सिस्टम तो बहुत छोटी चीज है सिर्फ कोई भी आके आज चेयरमैन फिशरी लग जाए मगर इस मायकिन का ख्याल रखना जब माही जी ताकत में है तो हम ताकत में अगर तो डायरेक्शन में आप लोगों को लेके चलने की ताकत करता तो आप लोग खुद मालिक है और खुद ताकतवर बने आज हुसैन भंडी है आज हुन भट्टी नहीं है आप लोग खुद ये ताकत बने और सबसे ज्यादा तकलीफ हमारी अच्छी अच्छी बरादरी से हो सबसे ज्यादा तकलीफ है का काम नहीं करते और मैं का, वो जाके तीस तीस दिन लगा के आते हैं इन लोगों को बीबिया याद आ रही है क्या करना है वापस आके घर पे काम करो मेहनत करो जाके मेहनत करोगे हम आपके साथ घर बैठ के तमाशा ही करोगे हम आप लोगों नहीं, नहीं करा सकते कुछ। तो काम करें खुद कमाए खुद खाए बाकी मैं सिर्फ आप लोगों को समझा सकता हूँ बाकी आप लोग की अपनी मर्जी है सारी अपना ख्याल रखें और पाकिस्तान जिंदाबाद खोस रहे उनका मजीद कहना था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क्यादत ने जो माहरों की खदमत का टास्क हमें सौंपा है हम उसे जरूर पूरा करेंगे और पार्टी क्यादत को कभी मायूस नहीं करेंगे फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी के एडमिनिस्ट्रेटर जायद इब्राहिम भट्टी ने माहगीर रहनुमा हुसैन असलम भट्टी का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि हम माहरों के तमाम मसायल हल करेंगे और किसी भी मुश्किल वक्त में कभी भी उनका साथ नहीं छोड़ेंगे इस मौके पर फिशरमैन्स कोपरेटिव सोसाइटी के एडमिनिस्ट्रेटर जायद इब्राहिम भट्टी ने मेहमान ख़ुसूसी हुसैन असलम भट्टी को शील्ड और अजरक का तोहफा पेश किया इस तकरीब में एस एस पी मलिर इरफान बहादुर और एस एस पी बल्दिया टाउन फैजान खान कच्ची मुस्लिम लोअर जमात के चेयरमैन बाबू इसमाइल सीनियर साफ़ी सिद्दीक चौधरी और इंडस आईकॉन के अब्दुलसतार मंदरा समेत सियासी और समाजी शख्सियात और माहिगीरों ने बड़ी तादाद में शिरकत की